शीत दिन आसिले प्राय समस्ते कहती मो नाक चुंटी जाऊँगी छुआरू वृद्ध पर्यंत कहीं नाक चुंटी हबार बहुत साधारण जिनसटे भी अच्छी बहुत कॉम्प्लिकेटेड जिनसटे भी अच्छी जमती आम भावु तोर कौन अच्छी आजमा अच्छी व्हाट इज आजमा दैट इज ए एलर्जिक फीचर ऑफ द ब्रोंकियोल्स लाइक से गोटे एलर्जी सेमिति नाकरे भी एलर्जी अच्छी हाँ कि नहीं शीत दिन आसिले सीजन चेंज हेले एवं धूली बसे एवं बहुत फूल फुटे धान गछ हुए तो गोटे सीजनल चेंज इन प्लांट्स सीजनल चेंज इन प्लांट्स रे पोलेन्स बेसी बाहर एवं मनीष को एलर्जी हुए जेमिति आजमा सेमिति नाजल एलर्जी भी और जो नाजल एलर्जीटा हुए से एलर्जी पाई आपण मानकु छिंक हुए बा ठंडा रुए और नाक भी बंद रुए